टॉपिक सैमसंग साउंड प्रॉब्लम। सैमसंग फोन में आवाज नहीं आ रही। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग फोन में आवाज नहीं आ रही है, इसका कंप्लीट सोल्यूशन। अगर आपके सैमसंग फोन में कॉल के टाइम या म्यूजिक में आवाज नहीं आ रही तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन बताने वाला हूँ। प्रॉब्लम, कई बार ऐसा होता है कि फोन में आवाज बिल्कुल बंद हो जाती है, तो यह सिर्फ कॉल में आवाज नहीं आती, जैसे म्यूजिक वीडियो में साउंड नहीं आता। ये प्रॉब्लम सेटिंग सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर की वजह से हो सकती है। सोल्यूशन स्टेप बाय स्टेप। स्टेप वन, वॉल्यूम चेक करें। सबसे पहले वॉल्यूम बटन से मीडिया और कॉल वॉल्यूम फुल करें। कई बार वॉल्यूम लो होने की वजह से आवाज नहीं आती। स्टेप टू, साइलेंट मोड डीएनडी चेक करें। चेक करें कि फोन साइलेंट मोड या डू नॉट डिस्टर्ब में तो नहीं है। अगर ऑन है तो इसे ऑफ कर दे। स्टेप तीन, ब्लूटूथ ऑफ करें। ब्लूटूथ ऑन होने पर फोन किसी और डिवाइस से कनेक्ट हो सकता है, इसलिए ब्लूटूथ ऑफ करके चेक करें। स्टेप चार, हेडफोन मोड चेक करें। अगर हेडफोन आइकन शो हो रहा है तो फोन हेडफोन मोड में स्टक हो सकता है। हेडफोन जैक को क्लीन करें। स्टेप पाँच, स्पीकर क्लीन करें। फोन के स्पीकर ग्रिल को सॉफ्टली ब्रश से क्लीन करें। डस्ट जमने से आवाज ब्लॉक हो जाती है। स्टेप छह, सेव मोड टेस्ट करें। फोन को सेव मोड में चलाकर चेक करें। अगर सेव मोड में आवाज आ रही है तो कोई ऐप प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। स्टेप सात, सॉफ्टवेयर अपडेट करें। सेटिंग में जाकर सॉफ्टवेयर अपडेट चेक करें, बग की वजह से भी साउंड प्रॉब्लम हो सकती है। स्टेप आठ, रीसेट सेटिंग फैक्ट्री रीसेट। लास्ट ऑप्शन में फोन रीसेट कर सकते हैं बैकअप के बाद। स्टेप नौ, हार्डवेयर प्रॉब्लम एडवांस। अगर सब स्टेप ट्राई करने के बाद आवाज नहीं आ रही तो स्पीकर या ऑडियो अच्छे खराब हो सकते हैं। इसके लिए टेक्नीशियन की हेल्प लेनी पड़ेगी। इंपॉर्टेंट टिप्स, फोन को बिना नॉलेज ओपन ना करें, वरना और डैमेज हो सकता है फोन। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।